चिंटू के पास एक जादुई कमोड होता है। वो उसमें कचरा डालता है तो बहुत सारा कचरा निकलता है। वो खाना डालता है तो बहुत सारा खाना निकल जाता है। वो पैसे डालता है तो बहुत सारे पैसे निकलने लगते हैं। खुशी में वो अपनी मम्मी का मोबाइल लेकर भागता है। उसकी मम्मी उसके पीछे दौड़ती है। जब वो मोबाइल कमोड में डाल देता है तो मोबाइल गायब हो जाता है। गुस्से में चिंटू की मम्मी चिंटू को ही कमोड में डाल देती है। फिर बहुत सारे चिंटू बाहर निकल आते हैं और उसकी मम्मी का पीछा करते हैं। पूरा घर तहस नहस कर देते हैं। चिंटू की मम्मी एक टाइगर उठाती है और उसे कमोड में डाल देती है। चिंटू नीचे चला जाता है और एक दूसरी दुनिया में पहुंचता है जहाँ बहुत सारी लड़कियाँ होती हैं। वो उनके साथ मौज करता है, खाना खाता है और घूमता है। तभी उसकी मम्मी आ जाती है और कहती है, तुम्हारा सपना खत्म हुआ कि नहीं?